गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। कैसे हो आप सब? अच्छे हो? वेरी गुड। तो अभी तक हमने सीखा था साउंड ए और आई, ठीक है। सॉरी, साउंड ए सीखा। अभी साउंड हम क्या सीखेंगे? ई, साउंड ई। अब ई का क्या होता है? ई का साउंड जो होता है वो होता है ए। जैसे कि हमने फोनिक्स में आपको सिखाया था ए जो होता है ए, बी बा, सी का, डी डा, ई का मतलब ए। तो अभी हमने क्या करा है? कई चीज़ें हमने ई में ऐड करा है। कई चीज़ें हमने ई में ऐड कर लिया, जैसे ई डी, ई ए, डी डा, ए ई डी एड, ई जी एग, ई एन एन, ई टी एट। ओके, तो इसी तरह हमने कई वर्ड हमने जोड़ जोड़ के बनाए हैं। अभी आपको पढ़ना है बी ई डी एड। तो बी साउंड क्या था? बी बा, बी ई डी बेड, आर ई डी एड, आर ई डी रेड, डब्ल्यू ई डी वेड, एफ ई डी फैट, एल ई डी लेड। इसी तरह इधर आप देखोगे ई जी एग, ई जी एग। तो एल में हम ई जोड़ेंगे, एल ई जी लेग, बी ई जी बैग, टी ई जी टैग, के ई जी कैग, पी ई जी पैग। ओके, अभी क्या है? एम हमने क्या जोड़ा है? अब नया जोड़ा है, नया लेटर जोड़ा है, तो ई एन एन, ई एन एन। तो एम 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 मा। एम का फोनिक वर्ड क्या होता है? फोनिक साउंड मा, एम मा। ई एन एन मैन, टी ई एन टेन, एच ई एन हैन, डी ई एन डैन, पी ई एन पैन। ओके, एन एन के। अभी क्या है? हमने क्या जोड़ा है? ई में टी जोड़ा, तो ई टी एट क्या हो जाएगा? ई टी एट। तो डब्ल्यू ई टी वेट, वेट, पी ई टी पेट, एन ई टी नेट, एस ई टी सेट, जी ई टी गेट। ओके, तो सबसे पहले हम ये अपने फोनिक साउंड सीखेंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है, तो आपको उसको लर्न करना है। ओके, रेगुलर उसको, ये जितने भी वॉबल साउंड है, जितने भी वॉबल वर्ड हैं, वो आपको लिखने से पहले आपको फोनिक वर्ड पढ़ना है। फोनिक साउंड जितने भी उसको पढ़ना है A to Z। ओके, पहले आप इसको पढ़ोगे, उसके बाद अपने वॉबल से वर्ड बनाओगे। तो ये था ई से बने वर्ड, ई वॉबल से बने वर्ड। ई का फोनिक साउंड होता है ए। तो जिसमें भी ये लगता है ए की तरह ध्वनि उसकी, ए की तरह साउंड उसके हो जाते हैं। जैसे कि ये सारे हो गए। आप अपनी बुक निकालोगे और इसी तरह पढ़ने की उसकी कोशिश करोगे। ओके बच्चा, बाय।